Impressive. हेलो दोस्तों, क्या हाल है। मेरा नाम है जॉनी, आप देख रहे हैं जॉनी टेक थेरेपी। स्वागत है आपका अपनी एक और नई वीडियो में। और गाइस, ये है बोट अवंते बार ग्रूव, जो कि ये 1500 का आता है और ये मिनी साउंड बार है। लेकिन भाई ये साउंड बार के नाम पे ब्लूटूथ ही है, ठीक है, जो नॉर्मल अपने ब्लूटूथ स्पीकर आते हैं। तो गाइस, जैसे आप देख सकते हैं, ये दिखने में काफ़ी अच्छा है। बताता हूँ मैं आपको, ये है 16 वॉट RMSS का 2.0 है ये, ठीक है। अब इसकी साउंड ड्राइवर्स की ना एक चीज़ दिखाता हूँ आपको, फ्लैश लाइट ऑन करके। नहीं दिख पा रहा है यार, काश दिखा पाता मैं आपको। और भाई ये 6 घंटे का टोटल प्लेबैक क्लेम करते हैं, ठीक है। और भाई हमें पता नहीं कैसे होगा। टाइप सी चार्जिंग है। एक बार आपको चार्जिंग पोर्ट भी दिखा देता हूँ इसका, तो देख सकते हैं यार। ये कुछ क्वालिटी इशू तो है इसमें, देखो आवाज़ आ रही है। मैं तो इस रिटर्न कर दूँगा इसको। तो ऑक्स मिलती है इसमें, USB है और USB टाइप सी पोर्ट है, जो कि चार्जिंग के लिए काम करेगा। तो एक काम करते हैं, इसको ऑन करते हैं और अपने टीवी से कनेक्ट करते हैं, देखते हैं कैसी आवाज़ है। इट्स मेड इन इंडिया। इसका तो मन कर रहा है इसका भी पोस्टमार्टम कर दूँ। मार्केटिंग में तो यार बोट से आगे कोई है ही नहीं। और अब देखते हैं इसकी साउंड कैसी है, जो असली बात है। तो गाइस, मैंने इसको अपने कंप्यूटर से कनेक्ट कर लिया। NCS के कुछ गाने प्ले करेंगे और ना इस पर ध्यान देते हैं। अभी जैसे वॉल्यूम मैक्स से देखो कैसी आवाज़ आएगी। और इसको होल्ड करके रखेंगे तो नेक्स्ट हो जाएगा गाना। और वॉल्यूम माइनस को होल्ड करके रखोगे तो गाना प्रीवियस हो जाएगा। प्ले पॉज के लिए ये है, पावर बटन को होल्ड करके रखोगे ऑन हो जाएगा। तो भाई अपना पहला गाना प्ले करते हैं। ये चलाते हैं पहला गाना, वॉल्यूम मैक्स है। Straight to the तो गाइस, जैसे मैंने आपको आवाज़ सुना दी, इसकी आवाज़ हाँ भाई 1500 के हिसाब से काफ़ी अच्छी है। लेकिन मेरे को ना एक क्रैकिंग नॉइस आ रही है इसके इस वाले ड्राइवर से, और मैंने इसको रिप्लेसमेंट के लिए दिया है। बाकी देखते हैं रिप्लेसमेंट के बाद क्या मतलब फ़र्क है कि नहीं, या फिर
क्वालिटी इशू है ये। और जो रिप्लेसमेंट वाला आएगा भाई हम उसको रख लेंगे और उसका भी टीयर डाउन कर देंगे, देखेंगे भाई कितना मेड इन इंडिया है कितना मेड इन चाइना है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और भाई नेक्स्ट वीडियो में इसका मैं गोवो का जो छोटे वाला मेरे पास वो है, क्या कहते हैं, साउंड बार, मिनी साउंड बार या ब्लूटूथ स्पीकर कह लें, वो भी उसमें भी चेक कर लेंगे हम एक बारी कि हाँ भाई दोनों में से कौन खतरनाक है। दोनों ऑलमोस्ट सेम ही रेंज के आते हैं, अंडर 1500। और इसमें यार क्या है ये, मेरे को दिख नहीं रहा।